क्या है, खांसी आ रही है क्या तुम्हें? खुश तो रहने नहीं देती, कम से कम खांसी ही आने दो। अरे क्यों आ रही है खांसी? इन्फेक्शन हो गया होगा। देखूं तो बुखार तो नहीं है। पास मत आना, मुझे तुम्हें भी हो जाएगा इन्फेक्शन। लगता है पड़ोसन को भी हो गया इन्फेक्शन। पास आने से होता है ना ये। अरे अरे सुनो तो, कभी कभी दूर से भी हो जाता है, हवा में भी फैलता है ना।